काली खांसी की क्या अलामात हैं और काली खांसी का इलाज कैसे किया जा सकता है? जी, पर्टियोसिस इसको whooping कफ भी कहते हैं। और हम तिब के अंदर दो चीज़ें होती हैं, एक होता है दर्द शकीका और एक होता है शहीका। शकीका कहते हैं आधे सर के दर्द को और शहीका कहते हैं काली खांसी को। ये मैं इसलिए बताता हूँ ताकि लोगों में अवेयरनेस हो। सर, काली खांसी तीन किस्म के लोगों के लिए बहुत खतरा है। मिसाल के तौर पे 5 साल से छोटे बच्चे और बिलखसूस जो 12 माह से छोटे हैं, चूंकि इसकी वैक्सीन जो है वो 1 साल के बाद दी जाती है। तो 12 माह के जो छोटे बच्चे हैं उनके लिए तो हमें बहुत ज़रूरी है उनको बचाना, और ख़ास तौर पर हॉस्पिटल में जो खांसी का मरीज़ है उससे दूर रखना। दूसरा, हामला खवातीन की इम्यूनिटी वीक होती है तो उनको बहुत खतरा होता है काली खांसी लगने का। और तीसरे नंबर पे वो लोग जो बुजुर्ग हैं या जिनमें कोई खतरनाक बीमारी है, जिनकी इम्यूनिटी डाउन है, जस्ट लाइक कोई कार्सिनोमा है या कोई न्यूरोन डिजीज के इश्यूज हैं या ऑटो इम्यून डिजीज के इश्यूज हैं, तो वो लोग भी काली खांसी से उनका बचना बहुत ज़रूरी है। इन तीन उम्र के लोगों को इसका अटैक ज़्यादा होता है। सर, ये वायरल डिजीज़ है, इसका जो इनक्यूबेशन पीरियड है वो 7 डेज़ का होता है। शुरू में ये हमें इसका अंदाज़ा नहीं होता। जब ये स्टार्ट होती है तो इसकी सिम्टम वही होती हैं जो प्रोडक्टिव कफ, ड्राई कफ या एलर्जी कफ की होती है। शुरू में आपको नज़ला जुकाम होता है, उसके बाद आपको हल्का बुखार होता है, लेकिन पता वहां लगता है कि आपकी आंखें रेड हो जाती हैं और आपकी आंखों से पानी आता है और आप इतना मुसलसल खांसते हैं, इतना खांसते हैं कि आपके फेफड़ों की हवा जो अंदर मौजूद होती है वो भी खत्म हो जाती है, एक गैसेज जो होती हैं। नंबर 2। तीसरे नंबर पे फिट्स पड़ते हैं, यानी बच्चों को खांसने के साथ साथ झटके पड़ना शुरू हो जाते हैं। और सर, एक चीज़ और बता दूं इसमें कि इसमें पोस्ट ट्यूसिव जो है ना वोमिटिंग भी होती है कि इतना बलगम आके रुक जाता है कि जब तक वो बलगम की उल्टी में नहीं निकलेगा आपको सुकून नहीं मिलता। और तिब के अंदर भी आपको बताऊं कि इसका हल मौजूद है। अब हम हल की तरफ आ जाए। सर, काली खांसी आज भी मौजूद है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम उसको ट्रीट उस तरह नहीं कर रहे। हम 4 चीज़ें हमारे तिब के अंदर आयुर्वेदिक नुस्खा है, इंडियन नुस्खा है ये, चूँकि हमारे आबादाद का ताल्लुक पीछे से इंडिया से था, तो आज हमारी जो आबा जी के ब्याज हैं उसमें 150 साल पुराने नुस्खे भी मौजूद हैं। तो लेकिन हम पाकिस्तान में बहुत सी चीज़ें इसकी मिल जाती हैं। 4 इंग्रेडिएंट्स हैं सर। नंबर 1 कायफल, एक जड़ी बूटी है। नंबर 2 भड़ंगी। नंबर 3 शक्कर तिगाल और नंबर 4 भोकर मोल। ये 4 चीज़ें सर। चारों चीज़ों को मैं दोबारा बता दूं, कायफल, भड़ंगी, भोकर मोल और शक्कर तिगाल, ये इंडियन चीज़ें हैं, इंडियन इंग्रेडिएंट्स हैं और लोगों ने नाम भी पहली बार सुने होंगे, लेकिन ये आपको पापड़ मठपुरी मंडी से आम मिल जाती हैं। ठीक है। अगर इसमें कोई एक चीज़ ना भी मिले तो बाकी 3 चीज़ें भी आपका काम चल जाएगा। इसका बिल्कुल पाउडर बना लें सुरमा की तरह, और इसको बड़े वैसे ही हाफ टीस्पून ले लें और बच्चे सर इसको ना शहद में मिला के उनको चटाएं। सर, यकीन करें, पहली खुराक जब बच्चे को चटाएंगे तो 50% बच्चा वहाँ ठीक हो जाएगा। देखिए, आगे नबी की हदीस है कि कोई शख्स किसी को उसके मजाज के मुताबिक दवाई देता है तो अल्लाह पाक शिफा देता है। अब हमारी एक्सपर्टीज है कि हम एक तो डायग्नोस करें, पहला सेगमेंट ये है, और दूसरा अकॉर्डिंग टू टेम्परामेंट उसके मजाज के मुताबिक दवाई दे दीजिए, वहाँ मरीज ठीक हो जाता है। बिल्कुल सही। तो ये जो काली खांसी है, ये हुपिंग कफ, इसका ये तिर्याक है।